बच्चों को जब खांसी होती है तो माँ उसे डॉक्टर के पास लेके जाती है। डॉक्टर एक सिरप देता है और अपनी खांसी ठीक करने के लिए बच्चे उस सिरप को रोज़ पीना शुरू कर देते हैं। सिरप पीने के कुछ दिन बाद ही बच्चों की तबीयत बिगड़ना शुरू हो जाती है और एक-एक करके सबकी सांसें थमने लगती हैं। डॉक्टर और परिवार वाले सब लोग हैरान हो जाते हैं, आखिर हो क्या रहा है? और जब जाँच होती है तो पता चलता है कि जो सिरप बच्चे पी रहे हैं वो खांसी का सिरप बच्चों के लिए ज़हर है। उसमें एक ऐसी चीज़ मिली है जो अंदर जाकर किडनी और दिमाग को धीरे-धीरे खत्म कर देती है। कुछ इस तरह एक सिरप बच्चों की मौत बनता गया। फिलहाल पुलिस ने इस कंपनी के मालिक रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है और 3 सिरपों को बैन कर दिया गया है और हर राज्य में खांसी के सिरप की जाँच करने के आदेश दिए गए हैं।